जी आज मैं आपके लिए बहुत ही ताकतवर और जानदार अदरक के लड्डू की रेसिपी लेके आया हूँ। ये सीने की जकड़न, नज़ला, ज़ुकाम, बलगम और खांसी के लिए इंतहाई ताकतवर और मुफीद अदरक के लड्डू हैं। इसके अलावा जिन लोगों को गैस की शिकायत रहती है उनकी शिकायत ख़त्म होने वाली है और ये अदरक के लड्डू पूरे जिस्म की दर्दों को जड़ से ख़त्म कर देगा। और ये हर खास व आम के लिए बहुत ही ताकतवर और जानदार अदरक के लड्डू हैं। और मुझे यकीन है कि आज से पहले आपने कभी भी अदरक के लड्डू ना बनाए होंगे ना खाए होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों अरबों दरूदो सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। मैं हूं तारिक जावेद, आप देख रहे हैं दादा तारिक रेसिपीज। आज जो मैं आपकी रेसिपी लेके वो बहुत ही मज़ेदार हम अदरक के लड्डू बनाएंगे। आइए अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। ताकतवर और जानदार रेसिपी के लिए मैंने 250 ग्राम एक पाव अदरक ली है और ये सिर्फ 130 रुपये की आई है। जो इसका ऊपर वाला छिलका है, ये छुरी की मदद से इसे हम खुरच लेंगे। अब जो छुरी की मदद से इसे मैं छोटे हिस्सों में काट लूँगा। जी मैंने तमाम अदरक की कटिंग कर ली है। जी मैंने एक ब्लेंडर जग ले लिया है और ये हमारी कटिंग की हुई अदरक है, ये मैं डाल दूँगा। अदरक डालने के बाद मैं आधा गिलास इसमें दूध डालूंगा। दूध इसलिए हमने डालना है ताकि इसकी तेज़ी और इसका तीखापन है वो ख़त्म हो जाएगा और एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का जायका देगा। ये दूध डाल दूंगा और दूध डाल के इसे अच्छे तरीके से मैं ग्राइंड करके आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ। जी चूल्हे की फ्लेम को मैंने ऑन कर लिया है और आंच को हल्का रखा है। ऊपर फ्राई पैन रख लिया है। इसमें हाफ कप ये सूजी है, ये डाल दूंगा और इसका वजन है तकरीबन 100 ग्राम। और इसे हमने ड्राई रोस्ट करना है और सूजी को मैं तकरीबन 3 से 4 मिनट के लिए फ्राई करूंगा। इसे हमने जलाना नहीं है, आपने मुस्की चम्मच हिलाते जाना है और इसे हल्का सा हमने फ्राई करना है। जी सूजी की भुनाई करते वक्त मुझे 3 से 4 मिनट हो गए हैं और ये बेहतरीन सूजी हमारी अच्छे तरीके से भुन चुकी है। अब ये चूल्हे की फ्लेम को एक मरतबा मैं ऑफ कर दूंगा। आपने इसे ज़्यादा जलाना नहीं है, इसकी भुनाई करनी है। ये थोड़ा सा धुआं उठता भी आपको नज़र आ रहा होगा। ये देखिए कलर भी अपना चेंज कर गई है। अब इसे मैं एक अलग बर्तन में निकाल लूँगा। जी सूजी को मैंने एक अलग बर्तन में निकाल ली है। अब इसे मैं एक तरफ रखूँगा। 3 टेबल स्पून मैंने खसखस ली है और इसे मैंने अच्छे तरीके से पहले धो लिया है, ये डाल दूँगा। इसे मैंने सिर्फ 2 मिनट के लिए इसे ड्राई रोस्ट करना है। खसखस के बहुत फ़ायदे हैं, ये दिमाग के लिए, नज़र के लिए बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। और वो ख़वातीनों हज़रात जो रात को नींद ना आने की शिकायत करते हैं वो खसखस का इस्तेमाल करें। अल्लाह पाक ने इसमें बहुत ही ताकत और ग़िज़ाइयत रखी है और ये जोड़ों के लिए और पूरे जिस्म की ताकत के लिए बहुत ही ताकतवर चीज़ है। ये खसखस को फ्राई करते हुए 2 मिनट हो गए हैं। चूल्हे की फ्लेम को मैं ऑफ़ कर दूँगा और इसे भी मैं अब जो सूजी वाला बर्तन है उसमें डाल दूंगा। बिस्मिल्लाह। अब ये हाफ कप मैंने ये भुने चने लिए हैं और आपने इसके छिलके नहीं उतारने, इसके छिलके के साथ इसकी अफादियत है, ये डाल दूंगा। और 3 टेबल स्पून ये तिल है, ये डाल दूंगा। और इन दोनों को सिर्फ 2 मिनट के लिए मैं ड्राई रोस्ट करूंगा। आज आपने मेरे तरीके से अदरक के लड्डू बनाने हैं, इंशाल्लाह आपके दिल से दुआएं निकलने वाली हैं। और तिल के बहुत फ़ायदे हैं। बच्चे और बुज़ुर्ग जो रात को बिस्तर गीला कर देते हैं उनके लिए तिल बहुत फ़ायदेमंद है। बल्कि ये आज की जो रेसिपी है ये आप इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ये बुज़ुर्गों के लिए, नौजवानों के लिए, बच्चों के लिए, घर के तमाम अफराद के लिए बहुत ही ताकतवर ये आज की रेसिपी होने जा रही है। चने हैं ये तो बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। ये शुगर वाले मरीज़ों के लिए तो अनमोल तोहफ़ा है। पट्ठों की कमज़ोरी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अल्लाह पाक ने इसमें बहुत ज़्यादा ग़िज़ाइयत रखी है। अब इसे मैं दोनों चीज़ों को अलग प्लेट में निकाल लेता हूँ। अब ये सूजी और खसखस है ये फ्राई पैन में डाल दूंगा और ये तिल और काले चने हैं ये भी डाल दूंगा और इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स करके इसे ग्राइंडर जार में डाल के इसका बेहतरीन एक सफूफ सा हम बनाना है वो बना लेते हैं। चीज़ों को ग्राइंडर जार में डाल के इसे अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लिया। फ्लेम को मैंने ऑन कर लिया, ऊपर फ्राई पैन रख लिया है और मैं इसमें 2 टेबल स्पून ये देसी घी डालूंगा। कोशिश कीजिएगा कि आप देसी घी का इस्तेमाल कर लें, अगर नहीं है तो फिर जो घर में आप घी इस्तेमाल करते हैं वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जी देसी घी हमारा मेल्ट हो चुका है। अब ये अदरक का पेस्ट है जो मैं इसमें डाल दूंगा। बिस्मिल्लाह। अब इस अदरक को हम इस देसी घी में फ्राई करेंगे, इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म होगा। दूसरा एक बहुत ही प्यारा सा जायका उभर के आएगा। ये तकरीबन मुझे 4 से 5 मिनट लगेंगे। तो फ्राई करते हुए मुझे 4 से 5 मिनट हो गए हैं और ये बेहतरीन ये अदरक फ्राई हो चुका है और इसका जो कच्चापन था वो भी ख़त्म हो चुका है। जो इसमें दूध डाला है वो भी खुशक हो चुका है और इसका ऑयल भी अलग होना शुरू हो गया है। अब चूल्हे की फ्लेम को एक मरतबा मैं ऑफ़ कर दूँगा और ये ताकतवर और जानदार ये अदरक के पेस्ट को मैं अलग बर्तन में निकाल लूँगा। जी आज की रेसिपी को क्योंकि मैंने बहुत ताकतवर और जानदार बनाना है इसलिए मैंने खजूर का इस्तेमाल करूँगा।
अगर आप खजूर ना ले सकें तो फिर आपने कोशिश करनी है कि गुड़ का इस्तेमाल करें। अगर गुड़ भी नहीं है फिर मजबूरन आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप खजूर का इस्तेमाल कीजिएगा, इससे इसकी हिफाजत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। आपको फ्राई पान धोने की ज़रूरत नहीं है। इसी फ्राई पान पे जो खजूरें हैं और नरम खजूरें ली हैं, ये 125 ग्राम है, ये डाल दूंगा और इसकी गुठलियाँ मैंने निकाल ली हैं, ये डाल दूंगा और ये थोड़ा सा पानी डालूंगा और इसे हल्की आंच पे ढांप के रखूंगा 5 मिनट के लिए। जब 5 मिनट के बाद ये खजूरें हमारी मेल्ट हो जाएगी, एक बेहतरीन किस्म का हमें पेस्ट मिल जाएगा। 5 मिनट के बाद इंशाल्लाह मिलते हैं। खजूरों को ढांप के रखे हुए 5 मिनट हो गए। अब इसका ढक्कन उठा के चेक कर लेते हैं। ये हमारी तमाम खजूरें मेल्ट हो चुकी हैं। आला किस्म का ये खजूर का पेस्ट बन चुका है। आज हम खजूर का इस्तेमाल करेंगे, इसमें हम चीनी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ना ही हम गुड़ का इस्तेमाल करेंगे। और इसे 1 से 2 मिनट में अच्छे तरीके से ये इसकी थोड़ी सी बुनाई कर दूंगा ताकि ये अच्छा सा हमारे पास ये खजूर का पेस्ट मिल जाए। जी मैंने खजूर को हल्की आंच पे इसे 2 से 3 मिनट के लिए और पका लिया है और ये बेहतरीन हमारे पास ये खजूर का पेस्ट हमें मिल चुका है। अब ये अदरक का पेस्ट था, ये भी इसके साथ हम मिक्स कर देंगे। बिस्मिल्लाह। और इन दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से मैं मिक्स कर दूंगा। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसकी 1 से 2 मिनट के लिए भुनाई कर दूंगा, क्योंकि हमने अदरक जब फ्राई किया है उसमें ऑयल था, तो उसी ऑयल में ये दोनों चीज़ें अच्छे तरीके से और मज़ीद फ्राई हो जाएंगी। जी दोनों चीज़ों को मैंने 2 मिनट के लिए मज़ीद फ्राई कर लिया है और इसका ऑयल भी लागू हो गया है और ये बेहतरीन हमारे पास ये अदरक और खजूर का पेस्ट तैयार हो गया है। अब एक मरतबा ये चूल्हे की फ्लेम को मैं ऑफ़ करूँगा और इसे अलग करूँगा। फ्लेम को मैंने ऑन कर लिया है और आंच को मैंने बहुत हल्का रखा है। अब इसमें 2 टेबल स्पून ये मैं देसी घी डालूंगा। जी देसी घी हमारा गर्म हो चुका है। ग्राइंड किया हुआ हमारा सफूफ है, ये मैं इसमें डाल दूंगा और इसे हमने इस देसी घी में सिर्फ 2 मिनट के लिए इसे हमने फ्राई करना है। जी मैंने अपने ताकतवर सफूफ को इस देसी घी में डाल के इसकी 3 से 4 मिनट अच्छे तरीके से बनाई कर ली है। अब ये खजूर और अदरक का पेस्ट है, ये डाल देंगे और खजूर और अदरक के पेस्ट को अच्छे तरीके से मिक्स करूंगा। जी मैंने तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करके इसे 4 से 5 मिनट इसकी मज़ीद भुनाई कर दी है और ये बेहतरीन हमारे पास ये अदरक की मिठाई तैयार हो चुकी है और इसके हम लड्डू बनाएंगे। इसे खाने का क्या तरीका है वो भी मैं आपको बताऊंगा और मैं आपको बिल्कुल चम्मच से आपको चेक भी करवाता हूँ। ये देखिएगा कैसा ज़बरदस्त किस्म का अदरक का मीठा तैयार हुआ है कि 3 से 4 मिनट अच्छे तरीके से इसकी मैंने भुनाई कर ली है। अब ये चूल्हे की फ्लेम को एक मरतबा मैं ऑफ़ कर दूंगा और इसे अलग एक खुली परात में मैं निकाल लूँगा। जी अब मैं एक परात ले लूँगा और ये हमारा बेहतरीन अदरक का मीठा जब इसमें डाल दूँगा। बिस्मिल्लाह। अभी ये थोड़ा सा गर्म है और इसे चम्मच की मदद से मैं इसे फैला दूँगा और इसे मैं ठंडा होने के लिए 5 से 6 मिनट के लिए रख दूंगा। और मुझे यकीन है कि आज से पहले आपने कभी भी अदरक के लड्डू नहीं खाए होंगे। ये खाएं, ये पूरे जिस्म में सुख और चैन पैदा कर देने वाले लड्डू हैं। अदरक के मीठे को परात में डाल के 5 से 6 मिनट के लिए बाहर हवा में रख दिया था और ये बेहतरीन हमारा ये मीठा अदरक का ये ठहर चुका है। अब इसके लड्डू बनाएंगे और लड्डू किस तरह बनाने हैं और इसका खाने का क्या तरीका, ये सबसे अहम है। अब आपने हाथों को धो लेना है या हाथों के ऊपर ये ग्लव्स आपने चढ़ा लेने हैं। अब मेरे पास ये 1 टेबल स्पून है। आप जो घर में खाने का चम्मच है वो आपने एक खाने का चम्मच लेना है। ये देख रहे हैं, ये खाने का चम्मच मैं आपको दिखा रहा हूँ और इसे आपने हाथ की मदद से ऐसे दबा के इसे गोल इसका लड्डू सा बना लेना है। आपने 1 टेबल स्पून लड्डू बनाना है, इससे आपने ज़्यादा नहीं लड्डू बनाना क्योंकि ये तासीर में गर्म होता है। बेहतरीन हमारे पास ये अदरक का लड्डू तैयार हो गया। मैं आपको प्लेट में डाल के बिल्कुल कैमरे की आंख से करीब से भी आपको चेक करवाता हूँ। ये दिखेगा और इसी तरह मैं तमाम 1 टेबल स्पून लड्डू बना के आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जी मैंने अदरक के जानदार और ताकतवर लड्डू बना के इसे अलग प्लेट में रख लिया है। आप ये बनाइएगा, इंशाल्लाह आपके दिल से दुआएं निकलने वाली हैं। और इसके खाने का क्या तरीका है, आपने नीम गर्म दूध लेना है और रात को सोने से पहले आपने 1 लड्डू ये खा लेना है। उसके बाद आपने दूध पी लेना है। ये पूरे जिस्म की दर्दों को ख़त्म कर देगा। ये हवा, गैस, बादी को ये जड़ से ख़त्म कर देगा और सीने की जकड़न, नज़ला, ज़ुकाम, दमा, बलगम और खांसी के लिए इंतहाई नायाब तोहफा है आज का अदरक का लड्डू। मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें और साथ जो घंटी का बटन है उसे आप लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अब अपने भाई तारिक को इजाज़त दें। इंशाल्लाह मैं एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हूँगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।